ये ग्रेविटी के विपरीत कह रहा है कुछ आर्टिस्ट। डेफिनेटली सर। बट सर जेली तो नीचे है। Anyway, guys, thanks so much for coming. It really means a lot. इट्स ओके। एक्चुअली वो जब से मैं फेमिनिस्ट हुआ हूं ना, तो मैंने अपने ऑफिस की जितनी फीमेल एम्प्लॉयज है ना, उनको बाहर ले जाना शुरू किया। थोड़ा एक्सपोजर मिलता है, इक्वालिटी बढ़ती है, इक्वालिटी। देखो अगर उस दिन मैं आपको नहीं निकालता तो ये सब कर पाते नहीं। यू शुड रियली थैंक मी, क्योंकि अच्छे जो बॉसेस होते हैं ना, वो एम्प्लॉयज को पुश करते हैं। Sometimes even out of the office. एक मिनट। इस आर्ट को सही पकड़ा ही नहीं है आपने। ये रिजिड शरीर के अंदर कैद एक फ्लूइड आत्मा है। आत्मा जिसका मन होता है भटकने का, लेकिन शरीर से रोके रखता है। और शरीर, सॉरी मैं प्रदीप भैया, वासु का कजिन। वासु तुम्हें बताओ ना, क्या है क्या ये? हाँ, शाटी बताओ ना, क्या है ये? आपको क्या लगता है क्या ये? एंटी ग्रेविटी स्पिरिचुअलिटी। शरीर से जूझती हुई आत्मा। You both are totally correct. ये एक आत्मा है जो ग्रेविटी से फाइट कर रही है। हाँ। Great guys.